हेलो व्यूअर्स। आइए आज बात करते हैं एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम के बारे में जो हर किसी को हर कभी हो सकती है। डकारें आना। डकार यानी बेल्चिंग, बर्पिंग या इरेक्टेशन। ये डकार कई तरह की और कई आवाज़ों से हो सकती हैं। डकार का सिंपल सा मतलब ये होता है कि मैदे की हवा का मुंह के रास्ते खारिज होना। कभी ये बहुत हल्की सी छोटी सी होती है जो एक फिस किसी आवाज़ के साथ होती है, कभी एक बहुत बड़ी लाउड साउंड के साथ होती है और करके लोग डकार लेते हैं, आपने सुना होगा। कभी कभी कोई डकार लंबी चलती है, एक ही डकार में कई कई बार ऐसा होता है। ये पर्सन टू पर्सन भी डिफ़र करता है। प्रॉब्लम भी होती है इस तरह की, लेकिन साइकोलॉजिकल बात भी होती है, बिहेवियरल भी होती है। किसी शख्स को इस तरह से लंबी डकार लेना अच्छा लगता है, ऐसा लगता है कि मैदे से बहुत सारी रिहा खारिज हो जाएगी तो सुकून आ जाएगा। डकार की बहुत सारी वजूहत होती हैं। एक बहुत ही आम सबब जो इसका है वो खाने के साथ हवा जो पेट के अंदर चली जाती है वो हवा वापस निकलती है। दूसरा, पीने की चीज़ों के साथ जो हवा जाती है वो हवा बाहर निकलती है, यानी खाने पीने की चीज़ों के साथ जो हवा स्टोमक में अंदर चली जाती है वो बाहर आती है। ये हवा हालांकि ज़्यादातर ईसोफेगस में रुक जाती है, क्योंकि हवा हल्की होती है इसलिए इसको नीचे जाने के लिए बहुत प्रेशर की ज़रूरत होती है। अगर ऐसा प्रेशर है तो ठीक है, नीचे जाती है, वरना ये बीच में से ऊपर आती है। ख़ास तौर से जो सॉफ्ट ड्रिंक्स होती हैं, कोल्ड ड्रिंक्स होती हैं, उनके बाद ये अक्सर गैस बनती है और डकार आती है और हवा बाहर खारिज होती है। लेकिन डकारों को बहुत ही सिंपल हमेशा माना जाए ऐसा नहीं होता। आमतौर से एक बहुत मामूली सा सिम्टम है, ये सबके साथ होता है और नॉर्मली होता है, इसका कोई नुकसान नहीं होता, कोई परेशानी नहीं होती। लेकिन कभी कभी इसकी कुछ दूसरे कॉजेज़ होते हैं, जैसे मैदे का कोई वर्म, गैस्ट्राइटिस या एच पाइलोरी, या मैदे का जो स्फिंक्टर है, फम मैदा जो है वहाँ उसका ढीला हो जाना, एसिड का रिफ्लक्स होना, या लीवर की कोई प्रॉब्लम, ख़ासतौर से गॉल ब्लैडर की कोई प्रॉब्लम, या आंत में कहीं नीचे सूजन आ जाना। इस तरह की प्रॉब्लम्स की वजह से अक्सर डकारें आती हैं। बहुत बार कुछ खाने पीने ऐसे होते हैं जिनसे पेट में जाकर के गैस बनती है, वो गैस रिलीज़ होती है, तो वो कोई बड़ी बात नहीं है। बच्चों के साथ भी ऐसा होता है कि छोटे बच्चे जो इन्फेंट्स होते हैं, गोद में जो दूध पीते हैं बच्चे, दूध पीते बच्चे जिसको हम कहें, उनको फीड कराने का भी अपना एक तरीका है। बच्चे को सिर्फ सर ऊपर और इस तरह से लिया जाए तो बच्चा का मुंह ऊपर पैर नीचे की तरफ रहे, तो उसको गैस नीचे नहीं जाती है, हवा नीचे नहीं जाती है, और अगर जाती है तो आसानी से निकल जाती है। अक्सर बच्चे को लेटकर जो दूध पिलाया जाता है वो ठीक नहीं है, वो पोस्चर ठीक नहीं है। इसके अलावा भी बच्चे को दूध पिलाने के बाद कंधे से लगा करके और हल्के हल्के थपथपी देनी चाहिए ताकि उसको डकार आ जाए और जो कोई भी गैस दूध पीते वक्त अंदर गई है वो बाहर निकल जाए। उसके बाद ही बच्चे को सुलाना चाहिए। बच्चे के बारे में यह एहतियात रखना ज़रूरी है। इलाज की अगर हम बात करें तो डकार के किसी आमतौर से कोई इलाज की ज़रूरत नहीं होती है। ये डकार आती है, चली जाती है, ठीक रहता है। लेकिन कभी कभी अगर ज़्यादा डकार आने लगें तो ठीक है, जवारिश कमूनी आमतौर से फ़ायदेमंद दवा होती है, या कोई दूसरी भी हाजिम दवा जो कासिर रिहा जो हवा को निकालती है वो भी फ़ायदा करती है। लेकिन इसके लिए एक ख़ास नुस्खा जो हम इस्तेमाल करते हैं, हमारे मतलब का जो मामूल है, वो इसके लिए बहुत ही मुनासिब मौजू और सही नुस्खा है, जिसमें कि हम गारे खून 20 ग्राम लेते हैं, करनफिल, तुरबुत 40-40 ग्राम, बड़ी इलायची 40 ग्राम और मस्तगी 20 ग्राम और ज़ीरा स्याह 40 ग्राम। इनको पीस करके और सफ़ू बना लिया जाता है और 1 चम्मच के आसपास यानी 5 ग्राम के आसपास सुबह खाना खाने से पहले और रात को खाना खाने के बाद लिया जाए तो ये जो आमतौर से पेट की ख़राबी की, जो हाजमे की ख़राबी की वजह से आने वाली डकारें हैं वो ठीक हो जाती हैं। इसमें दूसरे नुस्खे के तौर पे हम बड़ी इलायची, सातर फारसी, अनीसून,
मिसाल के तौर पे 10-10 ग्राम लें तो 5 ग्राम मस्तगी और शाहजीरा 10 ग्राम भी मिला लें इसमें, तो इसका 3-3 ग्राम आधा चम्मच सुबह शाम खाना खाने के बाद लिया जाए तो ये भी एक बेहतरीन नुस्खा है। लेकिन हमेशा ही सिर्फ हाजमे की ख़राबी से डकार आए या खाने पीने की वजह से डकार आए, ऐसा नहीं होता है। डकारों की कुछ दूसरी वजूहत भी हो सकती हैं जो किसी और बीमारी के नाम से जानी जाती हैं। जैसा कि मैंने कहा, अगर उस तरह की कोई प्रॉब्लम है तो फिर उसको समझ कर उसी की तरह से इलाज किया जाता है, तब जाकर के ये ठीक होती है। इसलिए डकार को हमेशा छोटी बात, मामूली बात नहीं समझना चाहिए। अगर ये ज़्यादा दिन तक रहती हैं, बार बार होती हैं, आम दवाओं से नहीं जा रही हैं, तो इसका मतलब कोई अंडरलाइंग प्रॉब्लम है जिसका के इलाज की ज़रूरत है। तो इस तरह का जब भी होता है, जाहिर सी बात है इस तरह का होने तक केसेस अक्सर क्रॉनिक हो चुके होते हैं। हमारे पास जब आते हैं तो ये केस ज़्यादातर क्रॉनिक हो चुके होते हैं, तो फिर उसी हिसाब से जो एक यूनानी का तरीक़ा है, यूनानी का उसूल इलाज है, उस तरह से हम इलाज करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तब ये प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। तो हम यहाँ पर ये नहीं कहेंगे कि हम डकारों का इलाज कर रहे हैं, हम कहेंगे कि जो मर्ज़ है उसका इलाज किया जाता है। तो डियर व्यूअर्स, ये था डकार के बारे में। फ़िलहाल इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।